फिर आ गया मैं आप लोग का सामने हकीम मोहम्मद अली हुसैन खान आप लोग को एक जटिल और कठिन बीमारी का बारे में दवाई का जानकारी देने के लिए। ये दवाई है, ये बीमारी है आपका सर्दी खांसी। जे खांसी दवाई खाने से भी काम नहीं करता है, वो खांसी के लिए अदरक का रस एक चाय कप का 3 भाग कीजिए, 3% का 1% होना चाहिए, और उसका साथ 2-3 चम्मच मधु, जो मक्खी का मधु होता है, अच्छा से अदरक का रस का साथ मिलाइए। वही सुबह एक बार खाइए खाली पेट में, दोपहर में एक बार खाइए, रात को एक बार खाइए। 1 हफ्ता 15 दिन खाइए, कोई भी खांसी इंशाल्लाह चला जाएगा, वो खांसी का बीमारी आपका नहीं रहेगा। जैसा सर्दी है, सर्दी के लिए कोई दवाई काम नहीं कर रहा है, आप कीजिए सरसों तेल होना चाहिए ओरिजिनल सरसों तेल, माथा तालू से लेके पैर तालू तक अच्छा से मालिश कीजिए। नहाने से पहले एक बार, नहाने से बाद एक बार, इंशाल्लाह आपका सर्दी खांसी दोनों एक साथ चला जाएगा, वो कभी और आएगा नहीं। लेकिन सरसों तेल यूज़ कीजिए, मर्द के लिए सरसों तेल है, सरसों तेल काम का है, जरूर व्यवहार कीजिए। आप लोग अच्छा रहिए, शांति से रहिए, बीमारी से दूर रहिए। ये मेरा मालिक को पास मांगता है हर टाइम, जे मालिक इंसान को शांति दीजिए, बीमारी से दूर रखिए। फिर मिलेंगे अगला वीडियो लेके नया बीमारी का जानकारी देने के लिए दवाई का साथ। खुदा हाफिज।